हाय गाइस, माय नेम इज़ सौरव क्षीरसागर फ्रॉम एसएसपीएम मेडिकल कॉलेज। तो आज हम एब्डोमेन का पहला वीडियो देखेंगे। उसमें हम डायफ्राम मसल देखेंगे। तो मैंने आपको बताया था कि बॉडी में कौन सी भी मसल देखनी है तो उसी हेडिंग में देखिए। सबसे पहले उसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट यानी उसके कुछ फीचर हो तो वो देखिए। उसके बाद उसका ओरिजिन, इंसर्शन, फिर उसके बाद उसका एक्शन, नर्व सप्लाई और उसकी क्लिनिकल एनाटॉमी। तो सबसे पहले डायफ्राम की हम डेफिनेशन और उसके बारे में कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट पढ़ेंगे। जो डायफ्राम होता है वो डोम शेप का स्ट्रक्चर होता है। क्या? डोम शेप यानी ऐसी कॉन्केविटी नीचे की तरफ होती है और कॉन्वेक्सिटी अपवर्ड डायरेक्शन में होती है। ये आपको दिख रहा है, ये डायफ्राम, ये कॉन्केविटी नीचे की तरफ और कॉन्वेक्सिटी अपवर्ड होती है। फिर ये जो डायफ्राम होता है ये थोरैक्स और एब्डोमेन का पार्टिसिपेशन करता है। यानी जो डायफ्राम के ऊपर के स्ट्रक्चर होते हैं उसे हम थोरैक्स में कंसिडर करते हैं और डायफ्राम के नीचे के सारे स्ट्रक्चर हम एब्डोमेन में पढ़ते हैं। और ये डायफ्राम एक चीप रेस्पिरेटरी मसल होती है। क्या? डायफ्राम एक चीप रेस्पिरेटरी मसल होती है, यानी रेस्पिरेशन में ये हेल्प करती है। जब मसल ऐसी डोम शेप्ड की मसल होती है, ये जब कॉन्ट्रैक्ट होगी तो ये वर्टिकल डायमीटर बढ़ाएगी थोरैसिक कैविटी का और रेस्पिरेशन में हेल्प करेगी। और डायफ्राम जो होता है ये इसमें कुछ ओपनिंग होती है। ये ओपनिंग क्या करते हैं? जो स्ट्रक्चर थोरैक्स से एब्डोमेन में पास होते हैं ये स्ट्रक्चर होते हैं उसी ओपनिंग से नीचे की तरफ आते हैं। और जो एब्डोमेन के स्ट्रक्चर थोरैक्स में जाते हैं वो उसी ओपनिंग से जाते हैं। ओपनिंग दो प्रकार के होते हैं, एक लार्ज ओपनिंग और एक स्मॉल ओपनिंग। वो हम आगे पढ़ेंगे। इस पे क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा बार पूछते हैं। तो अब हम डायफ्राम के ओरिजिन के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले तो ये जो डायफ्राम का ओरिजिन होता है वो ये 3 पार्ट से आता है। सबसे पहले स्टर्नम बोन से आता है, फिर जो रिब्स और कोस्टल मार्जिन जो कार्टिलेज होते हैं उससे आता है, इसे हम कोस्टल पार्ट से ओरिजिन कहते हैं। फिर जो लंबार वर्टिब्रा होता है उस लंबार वर्टिब्रा से भी इसका ओरिजिन होता है। तो सबसे पहले जो स्टर्नम से ओरिजिन आता है, ये ओरिजिन स्टर्नम की जो जिपॉइड प्रोसेस होती है उसके पोस्टीरियर साइड से 2 फ्लैशी स्लिप अराइज होती है। यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, ये यहाँ से और ये यहाँ से 2 फ्लैशी स्लिप अराइज होती है जिपॉइड प्रोसेस से। स्टर्नम की जिपॉइड प्रोसेस से 2 फ्लैशी स्लिप अराइज होती है। फिर उसके जो कोस्टल पार्ट से, उसके कोस्टल पार्ट में जो उसका कार्टिलेज होता है, एक कार्टिलेज के इनर सरफेस से और जो कार्टिलेज से जुड़ी जो रिब्स होती है, जो नीचे की 6 रिब्स होती है, इससे भी इसका ओरिजिन होता है। यानी सबसे पहले जिपॉइड प्रोसेस से, फिर कार्टिलेज और लोअर 6 रिब्स होती है उससे भी ये ओरिजिन लेता है। और फिर तीसरा पार्ट कौन सा? ये लंबार पार्ट से ओरिजिन लेते वक्त लंबार पार्ट में क्या करते हैं? राइट क्रूरा और ये लेफ्ट क्रूरा, इससे ओरिजिन लेती है। और कौन से? ये जो मीडियल आर्क्यूट लिगामेंट, ये क्या है? मीडियल आर्क्यूट लिगामेंट। और ये क्या है? लैटरल आर्क्यूट लिगामेंट। लंबार पार्ट में कौन कौन से ओरिजिन लेती है? एक तो राइट और लेफ्ट क्रस और आर्क्यूट लिगामेंट, एक मीडियल और एक लैटरल आर्क्यूट लिगामेंट। तो हम सबसे पहले पढ़ेंगे इसके लिगामेंट के बारे में। ये होती है ये मीडियल आर्क्यूट लिगामेंट। ये जो श्वास मेजर मसल होती है इसके ऊपर एक टेंडेनियस आर्च फॉर्म करती है। क्या फॉर्म करती है? एक टेंडेनियस आर्च। और जो श्वास मेजर मसल का फेशिया होता है, जो मसल की कवरिंग को हम क्या कहते हैं? फेशिया। जो मसल की कवरिंग होती है इसे क्या करते हैं? कवर करता है। और जो लैटरल आर्क्यूट लिगामेंट होता है ये भी टेंडेनियस आर्च फॉर्म करता है। किस मसल के ऊपर? जो क्वाड्रेटस लंबोरम मसल होती है उसका जो फेशिया होता है उसके ऊपर टेंडेनियस आर्च फॉर्म करती है। और इसके बाद जो मीडियल आर्क्यूट लिगामेंट है इसे हम मीडियल लंबोकोस्टल आर्च भी कहते हैं। यहाँ पे लिखा है मीडियल लंबोकोस्टल आर्च और इसके नीचे लिखा है मीडियल आर्क्यूट लिगामेंट। और
लैटरल लंबोकोस्टल आर्च और लैटरल आर्क्यूएट लिगामेंट, ये लिखा है यहाँ पे। और इसके बाद हम इस लिगामेंट की अटैचमेंट देखेंगे। लिगामेंट के अटैच में सबसे पहले जो ये मेडियल आर्क्यूएट लिगामेंट होती है, ये बॉडी की मेडियल साइड और ये बॉडी की लैटरल साइड। तो ये जो मेडियल आर्क्यूएट लिगामेंट होती है, इसकी मीडियल में कहाँ पे अटैचमेंट है, जो L1 वर्टिब्रा की बॉडी होती है इस बॉडी पे अटैच होती है और ये आर्च फॉर्म करता है, और जो इस वर्टिब्रा की ट्रांसवर्स प्रोसेस होती है उस पे जाके यानी उस पे जाके अटैच होता है। तो मेडियली कहाँ पे अटैच होता है, ये लंबार वर्टिब्रा के बॉडी पे अटैच होता है L1 वर्टिब्रा पे, और लैटरली कहाँ पे अटैच होता है, ट्रांसवर्स प्रोसेस ऑफ वर्टिब्रा। और फिर ये जो आर्क्यूएट लिगामेंट होती है वो वहां से ही शुरू होती है जहाँ पे मेडियल आर्क्यूएट लिगामेंट खत्म हुई, इससे स्टार्ट होती है, यानी जो ट्रांसवर्स प्रोसेस होती है उसके फ्रंट से स्टार्ट होती है और कहाँ पे खत्म होती है, जो 12th रिब्स होती है उसके लोअर बॉर्डर पे ये जाके खत्म होगी। यानी अटैचमेंट में क्या क्या देखेंगे, इसकी सबसे पहले मेडियल आर्क्यूएट लिगामेंट के बारे में देखेंगे, फिर लैटरल आर्क्यूएट लिगामेंट के बारे में देखेंगे। ये मीडियली किससे अटैच है, लैटरल किससे अटैच है, और इसमें भी ऐसा ही देखेंगे। सबसे पहले मीडियली किससे अटैच है और लैटरली किससे अटैच है, ये बताया मैंने अभी। और इस नोट्स में ये जो अटैचमेंट है, ये जो मेडियल लंबोकोस्टल आर्च है इसके अटैचमेंट यहाँ पे गलती से लिखिए, आप इसमें करेक्शन कीजिए, और ये जो लैटरल की है ये यहाँ पे लिखिए, ये आप रिवर्स कर दीजिए ये इन दो अटैचमेंट के पॉइंट को। फिर उसके बाद जो डायफ्राम का इंसर्शन, अब इसका इंसर्शन देखेंगे। जो इंसर्शन होता है वो सेंट्रल टेंडन में जाके ये सारे इंसर्ट होते हैं, और जो सेंट्रल टेंडन होता है यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये जो व्हाइट कलर का जो आपको दिख रहा है इसे हम क्या कहते हैं, सेंट्रल टेंडन। और ये जो सेंट्रल टेंडन होता है ये ट्राइलोबार यानी 3 लोब होते हैं, और ये 3 लिपलेट से मिलके बना है। किससे, 3 लिपलेट से मिलके बना है। सबसे पहले आपको ये मिडल में दिख रहा है, ये मिडल, ये ट्रायंगुलर शेप का आपको मिडल में दिख रहा है, इसे हम क्या कहते हैं, मिडल लिपलेट। और एक राइट लिपलेट और एक लेफ्ट लिपलेट, क्या, एक राइट लिपलेट और एक लेफ्ट लिपलेट। और जो राइट और लेफ्ट लिपलेट होते हैं इसका शेप क्या होता है, टंग शेप के होते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा है ये टंग शेप के होते हैं। और ये जो लिपलेट होते हैं ये लैटरली आपको दिख रहा है, ये बॉडी से दूर जा रहे हैं, ये लिपलेट इधर की तरफ और ये लिपलेट इधर की तरफ जा रहा है। ये लिपलेट लैटरल जा रही है और बैकवर्ड डायरेक्शन में जा रहे हैं। और आप डायग्राम में एक बात नोटिस कर रहे हैं कि जो लेफ्ट लिपलेट होता है ये न्यारो होता है यानी पतला होता है, और जो राइट लिपलेट होता है ये थिक होता है, ये आपको दिख रहा है डायग्राम में। फिर उसके बाद जो सेंट्रल एरिया होता है उसमें बैंड्स होते हैं वेल मार्क्ड, यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, ये यहाँ से आके ये 4 वेल मार्क्ड बैंड्स होते हैं। वो क्या करते हैं, ये फैन आउट करते हैं। कहाँ से, जो सेंट्रल पॉइंट होता है इससे क्या करते हैं, फैन आउट करते हैं। और इसका डिकसेशन कहाँ पे होता है, जो फ्रंट की ओपनिंग होती है इसोफेगस की उस पे इसका डिकसेशन होता है। तो इंसर्शन के बारे में क्या क्या देखा, सबसे पहले इसका इंसर्शन सेंट्रल टेंडन में इंसर्शन होता है डायफ्राम मसल का, और ये कहाँ पे होता है, पेरिकार्डियम के नीचे प्रेजेंट होता है। यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे ऊपर की तरफ ये हार्ट और हार्ट की कवरिंग पेरिकार्डियम, यानी पेरिकार्डियम के नीचे सेंट्रल टेंडन प्रेजेंट होता है यहाँ पे। और इसमें क्या होता है, ट्राइलोबार शेप का होता है और 3 लिपलेट से मिलकर बना है। किससे, 3 लिपलेट से। कौन कौन से 3 लिपलेट, एक यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं, यहाँ पे मिडल लिपलेट, ये राइट लिपलेट और ये लेफ्ट लिपलेट। और जो मिडल लिपलेट होता है ये ट्रायंगुलर शेप का होता है, और इसका अपेक्स आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये जो अपेक्स है ये जिपॉइड प्रोसेस की तरफ डायरेक्टेड है। यहाँ पे आपको अपेक्स दिख रहा है, ये
जिपॉइड प्रोसेस की तरफ डायरेक्टेड है, और 2 लिपलेट, और जो लेफ्ट लिपलेट होता है वो राइट से नैरो यानी पतला होता है, यानी थिकनेस उसकी कम होती है। और फिर उसके बाद जो सेंट्रल एरिया होता है वहाँ पे 4 वेल मार्क्ड डायगोनल बैंड होते हैं जो कि सेंट्रल पॉइंट से फैन आउट होते हैं। और डिकसेशन कहाँ पे होता है, इसोफेगस के ओपनिंग के फ्रंट में इसका डिकसेशन होता है। फिर अब हम देखेंगे डायफ्राम की ओपनिंग के बारे में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको सेपरेट 5 मार्क के लिए क्वेश्चन भी पूछा जाता है, ओपनिंग्स ऑफ डायफ्राम, और उसकी डायग्राम निकालनी पड़ती है। सबसे पहले तो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि डायफ्राम में 2 तरह के ओपनिंग होते हैं, एक लार्ज और मेन ओपनिंग होते हैं, और बाकी के स्मॉल ओपनिंग होते हैं। तो सबसे पहले हम लार्ज ओपनिंग देखेंगे। लार्ज ओपनिंग को हम इसी हेडिंग में देखेंगे कि सबसे पहले कौन सा ओपनिंग है, फिर उसके बाद वो कौन से वर्टिब्रा के लेवल पे सिचुएटेड है, और वो कहाँ पे प्रेजेंट है, और उसके बाद उस ओपनिंग से कौन कौन से स्ट्रक्चर पास होते हैं। अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो आप सबसे पहले एक ओपनिंग लिख लीजिए और इन सारे हेडिंग में उसको अलग अलग तरीके से एक्सप्लेन कीजिए। यहाँ पे मैंने चार्ट में बताया है, तो आप अलग अलग एक्सप्लेन कीजिए। तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे, आवर्टिक ओपनिंग। क्या देखेंगे, आवर्टिक ओपनिंग। ये जो आवर्टिक ओपनिंग होती है ये 12 थोरेसिक वर्टिब्रा के लेवल पे प्रेजेंट होती है, और ये क्या है, ऑस्टियो अपोन्यूरोटिक में प्रेजेंट होती है। कहाँ पे, ऑस्टियो अपोन्यूरोटिक में प्रेजेंट होती है। और इससे स्ट्रक्चर कौन कौन से पास होते हैं, सबसे पहले मैंने बताया आवर्टिक ओपनिंग है, यानी इसमें इससे आवर्टा तो पास होगा ही होगा। फिर उसके बाद यहाँ पे अजाइगस वेन आपको दिखेगी नहीं, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ऊपर से आ रही है ये एसेसरी हेमियाजाइगस, और ये नीचे से आ रही है ये अजाइगस वेन। यहाँ पे आपको दिख रहा है ये अजाइगस वेन, ये एसेसरी हेमियाजाइगस वेन, और ये दोनों मिलके क्या अजाइगस वेन फॉर्म होती है। तो ये अजाइगस नीचे से, जब नीचे से आते वक्त ये क्या करती है, इसोफेजियल ओपनिंग में से ऊपर आती है थोरैक्स में। फिर इसके बाद जो आवर्टिक ओपनिंग होती है उसमें से कौन सा स्ट्रक्चर आता है, थोरैसिक डक्ट भी आवर्टिक ओपनिंग से ही ऊपर आता है। फिर उसके बाद कौन सा ओपनिंग है, उसके बाद इसोफेजियल ओपनिंग, ये आपको दिख रहा है, ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये सामने वाला, ये पीछे वाला आवर्टा है, और ये इसोफेगस। फिर ये जो इसोफेगस की ओपनिंग है इससे कौन कौन से स्ट्रक्चर पास होते हैं, सबसे पहले तो इसोफेगस पास होगा। आपको ये दिख रहा है, ये जो इसोफेजियल ओपनिंग है ये मस्कुलर पार्ट में प्रेजेंट होती है। ये आपको दिख रहा है, इस साइड से मस्कुलर पार्ट आपको दिख रहा है, ये पूरा रेड कलर का जो पार्ट है ये मस्कुलर पार्ट में इसकी ओपनिंग होती है। और ये कहाँ पे प्रेजेंट होता है, T10 लेवल पे प्रेजेंट होता है, यानी 10 थोरेसिक लेवल पे प्रेजेंट होता है। फिर इससे एक नर्व पास होती है, इस नर्व का नाम क्या है, वेगस नर्व। इस यहाँ पे आपको दिख रहा है ये वेगस नर्व, एक मिनट। आपको ये वेगल ट्रंक दिख रहा है, ये एंटेरियर वेगल ट्रंक और ये पोस्टीरियर वेगल ट्रंक। ये जो ये पीछे का है ये पोस्टीरियर वेगल ट्रंक, और ये जो आगे वाला है इसे हम एंटेरियर वेगल ट्रंक कहते हैं। क्या कहते हैं, एंटेरियर वेगल ट्रंक। और फिर इसके बाद और इसमें से कौन पास होता है, ये जो आपको आर्टरी दिख रही है ये लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी, ये लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी भी स्ट्रक्चर से पास होती है। आपको ये यहाँ पे हाईलाइटेड स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, ये लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी भी इससे पास होती है। फिर इसके बाद कौन आएगा, इसके बाद इंफीरियर वेना कैवा, यानी वेना कैवल ओपनिंग होता है। इस वेना कैवल ओपनिंग से क्या सबसे पहले कहाँ पे प्रेजेंट होता है, ये T8 के लेवल में प्रेजेंट होता है। कहाँ पे, T8 के लेवल में। फिर उसके बाद ये आपको दिख रहा है, ये जो सेंटर व्हाइट पार्ट आपको दिख रहा है, ये जो सेंट्रल टेंडन का पार्ट होता है इसमें इसकी ओपनिंग होती है। जो सेंट्रल टेंडन का पार्ट होता है इसमें इसकी ओपनिंग है। और उसके बाद ये आपको दिख रहा है, इसमें से स्ट्रक्चर कौन कौन से पास हो रहे हैं,
एक तो सबसे पहले इन्फीरियर वेना क्यावा, क्या इन्फीरियर वेना क्यावा, और आपको यहाँ पे ये दिख रही है, ये जो फ्रेनिक नर्व है ये भी आगे इससे ही पास होती है, जो राइट की फ्रेनिक नर्व होती है ये इससे पास होती है। और इसके जो लिवर का लिम्फेटिक्स होता है, लिवर का लिम्फेटिक्स होता है ये भी इससे ही पास होता है। ये सारी बातें होगी लार्ज या मेन ओपनिंग के बारे में। कौन कौन से ओपनिंग है, एक तो आवर्टिक ओपनिंग, फिर उसके बाद इसोफेजियल ओपनिंग, फिर वेना कैवल ओपनिंग। और ये कहाँ कहाँ पे T12, T10, T8 और कहाँ पे प्रेजेंट होती है, एक ऑस्टियोपोन्यूरोटिक, एक मस्कुलर में और एक सेंट्रल टेंडन में। फिर उसके बाद स्ट्रक्चर पास कौन कौन से होते हैं ये याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको MCQ में बहुत बार ये पूछते हैं कहाँ पे लोकेटेड है या और कौन कौन से स्ट्रक्चर पास होते हैं, और MCQ में 3 ऑप्शन बना देगा है और इसमें से कौन सा स्ट्रक्चर पास नहीं होता है ये पूछेगा। अब इसके बाद ये याद कैसे रखेंगे, सबसे पहले आपको 2-2 से कम करना है, T12, T10 और T8। और ये जो ओपनिंग की नाम लिखते हैं वो ABCD के अनुसार रखिए। सबसे पहले A आएगा, फिर O आएगा, फिर V आएगा। सबसे पहले A आएगा, फिर उसके बाद O आएगा और V। इससे आप 2-2 से कम कीजिए, ये आपको याद रखने के लिए हेल्प करेगा। फिर उसके बाद जो स्मॉल ओपनिंग होती है, स्मॉल ओपनिंग में जो डायफ्राम की क्रस होती है इससे ग्रेटर और लेसर स्प्लैंक्निक नर्व पास करेगी। क्या करेगी, ग्रेटर और लेसर स्प्लैंक्निक नर्व। आपको यहाँ पे दिख रहा है ये जो है ये सिम्पैथेटिक ट्रंक, ये जो सिम्पैथेटिक ट्रंक होता है ये जो आपकी मीडियल आर्क्यूट लिगामेंट होती है इससे पीछे से सिम्पैथेटिक ट्रंक पास होगा। इसके पीछे से जो मीडियल आर्क्यूट लिगामेंट आपने देखा ये इससे पीछे से पास होगा और इस सिम्पैथेटिक ट्रंक से यहाँ पे आपको दिख रहा है ये हुई ग्रेटर स्प्लैंक्निक नर्व। ये जो हाईलाइटेड आपको दिख रही है यहाँ पे हाईलाइटेड हो रहा है ये ग्रेटर स्प्लैंक्निक नर्व, और ये लेसर स्प्लैंक्निक नर्व ये किससे पास होगी, क्रूरा। तो क्रॉस होती है वहाँ से कौन कौन से, एक ग्रेटर स्प्लैंक्निक नर्व और ये लेसर स्प्लैंक्निक नर्व पास होती है। फिर जो लैटरल आर्क्यूट लिगामेंट होती है यानी लैटरल लंबोकोस्टल आर्च जो होती है उससे उसके पीछे से जो सबकोस्टल वेसल और नर्व होती है, यहाँ पे डायग्राम पे आपको दिखा दूंगा, ये आपके BDC में डायग्राम है। ये जो लैटरल आर्क्यूट लिगामेंट होती है इससे सबकोस्टल वेसल और नर्व क्या होगी, पास होगी। और ये सिम्पैथेटिक ट्रंक ये मीडियल आर्क्यूट लिगामेंट के पीछे से जा रहा है। और यहाँ पे जो सुपेरियर इपिगैस्ट्रिक वेसल जो होते हैं, जो सुपेरियर इपिगैस्ट्रिक वेसल होते हैं ये यहाँ से पास होते हैं और इससे हम क्या कहते हैं, लैरिस्पेस और फोरामेन ऑफ मॉर्गेग्नी। क्या कहते हैं, लैरिस्पेस और फोरामेन ऑफ मॉर्गेग्नी। इससे क्या पास होते हैं, सुपेरियर इपिगैस्ट्रिक वेसल, और क्या पास होता है, लिम्फेटिक्स पास होता है। इसे हम क्या कहते हैं, लैरिस्पेस और फोरामेन ऑफ मॉर्गेग्नी, और इससे सुपेरियर इपिगैस्ट्रिक वेसल और लिम्फेटिक्स पास होते हैं। अब हम देखेंगे डायफ्राम के रिलेशन के बारे में। रिलेशन इसके बहुत आसान है, आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ऊपर ये जो डायफ्राम है इसके ऊपर कौन है, इसके ऊपर लंग्स, और लंग्स की कवरिंग क्या होती है, प्लूरा। यानी सुपेरियर रिलेशन में सबसे पहले क्या आया, लंग्स का प्लूरा और लंग्स, और इसके बाद ये जो हार्ट की कवरिंग पेरिकार्डियम, मैंने बताया था कि सेंट्रल टेंडन कहाँ पे होता है, जो पेरिकार्डियम होता है उसके नीचे ही प्रेजेंट होता है। अब ये सुपेरियर रिलेशन के बारे में। और इसका जो इंफीरियर रिलेशन होता है आप यहाँ से देख रहे हैं, ये लिवर, यहाँ पे लिवर, और स्टमक में जो स्टमक का ऊपर का पार्ट यानी फंडस, स्टमक का फंडस पार्ट यहाँ पे रिलेशन में आएगा। और यहाँ पे ये स्प्लीन, ये क्या हो गई, स्प्लीन। और जो किडनी होती है वो किडनी भी इसके रिलेशन में आ जाएगी, यहाँ पे, यहाँ से नीचे से ऊपर की तरफ, क्या, किडनी। और अगर किडनी आ गई तो सुप्रारेनल ग्लैंड आना ही तय है, क्योंकि किडनी के ऊपर
सुप्रारिनल ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं, इसलिए सुप्रारिनल ग्लैंड, किडनी, स्प्लीन, स्टमक का कौन सा पार्ट, फंडस पार्ट, और क्या, लीवर, ये सारे इंफीरियर रिलेशन में आए। हमने सुपेरियर और इंफीरियर रिलेशन देख लिए। फिर उसके बाद हम इसका नर्व सप्लाई के बारे में देखेंगे। इसका जो नर्व सप्लाई होता है हम दो हेडिंग में पढ़ेंगे। एक तो इसका मोटर सप्लाई यानी ब्रेन से मसल तक, और सेंसरी यानी डायफ्राम से ऊपर की तरफ। तो जो मोटर सप्लाई होता है इसका, वो पूरा मोटर सप्लाई फ्रेनिक नर्व से ही किया जाता है। जो फ्रेनिक नर्व होती है इससे ही इसका पूरा मोटर सप्लाई होता है। और जो सेंसरी सप्लाई होता है ये दो भागों में डिवाइड होता है। जो सेंट्रल पार्ट होता है इसका नर्व सप्लाई, इसको कौन नर्व सप्लाई करता है, सेंट्रल पार्ट को, तो इसको फ्रेनिक नर्व इसे सप्लाई करती है। जो सेंट्रल पार्ट होता है उसे फ्रेनिक नर्व सप्लाई करती है। और जो पेरिफेरल पार्ट यानी जो मस्कुलर पार्ट होता है डायफ्राम का, इसे कौन सप्लाई करता है, जो नीचे के 6 थोरैसिक नर्व होते हैं इसको ये सप्लाई करेगा। जो पेरिफेरल पार्ट होता है उसे नीचे के 6 रिब्स सप्लाई करेंगे। फिर ये सारी बातें हुई नर्व सप्लाई के बारे में। फिर हम पढ़ेंगे इसके एक्शन के बारे में। सबसे पहले मैंने बताया था कि डायफ्राम एक चीफ इंस्पायरेटरी मसल होता है, यानी जब रेस्पिरेशन करते हैं तो डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होगा तो वर्टिकल डायफ्राम बढ़ेगा, और जब एक्सपायरेशन होगा तो ऐसा होगा। और फिर इसके बाद ये जो डायफ्राम होता है ये सारे एक्सपल्शन मूवमेंट जो होते हैं इसमें एक एडिशनल सपोर्ट प्रोवाइड करता है, यानी एडिशनल एनर्जी प्रोवाइड करता है। जैसे कि यहाँ पे मूवमेंट दिए हैं, सबसे पहले स्नीजिंग मूवमेंट यानी खांसी, फिर उसके बाद कफिंग, उसके बाद लाफिंग, वोमिटिंग, मिक्चुरेशन, डेपिकेशन और पार्चुरेशन। ये सारे मूवमेंट में ये एक्सपल्सिव एक्ट करता है और एडिशनल इसको पावर सप्लाई करता है। इससे क्या होता है, डीप इंस्पिरेशन हो जाता है। क्या होता है, डीप इंस्पिरेशन टेक प्लेस होता है। और फिर इससे क्या होता है, ग्लॉटिस का क्लोजर हो, यानी ग्लॉटिस ऊपर के ऐसे क्लोज होता है ट्रकिया के ऊपर। और फिर क्या होता है, जो ट्रंक के मसल है उसका पावरफुल कॉन्ट्रैक्शन होता है। क्या होगा फिर उसके बाद, उसका पावरफुल कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगा। आप जब स्माइल करते हैं तो आप फील कर सकते हैं पूरा एक्सपिरेशन हो रहा है, आप फील कर सकते हैं एक्सपिरेशन हो रहा है, यानी इसका मतलब क्या, पहले पूरा इंस्पिरेशन हो चुका है इसलिए एयर बाहर आ रही है। और स्नीजिंग करते वक्त भी आप फील कर सकते हैं, वोमिटिंग करते वक्त भी आप फील कर सकते हैं, क्राई जब आप रोते हैं वहाँ पे भी आप ट्राई कर सकते हैं, आप फील ले सकते हैं इसका। फिर उसके बाद इसका थर्ड पॉइंट एक्शन में क्या है, इसके जो इंट्रिंसिक मसल होते हैं वो जो इसोफेगस का जो लोअर स्पिंक्टर होता है इसके स्पिंक्ट्रिक एक्शन के लिए हेल्प करता है। जो इसोफेगस का लोअर 2 सेंटीमीटर का पार्ट होता है इसके स्पिंक्टरिक एक्शन के लिए ये क्या करता है, हेल्प करता है। कौन, इंट्रिंसिक मसल ऑफ डायफ्राम। आपने पढ़ा होगा फिजियोलॉजी एनाटॉमी, या आप स्टमक पढ़ते वक्त सीखेंगे कि जो लोअर इसोफेजियल स्पिंक्टर होता है वो फिजियोलॉजिकली प्रूव्ड है लेकिन एनाटॉमिकली प्रूव्ड नहीं है। यानी स्पिंक्टर का काम क्या होता है, फूड को स्टमक से ऊपर की तरफ नहीं आने देता, और ये फिजियोलॉजी की ओर से हुआ। और जब आप एक्चुअली डिसेक्शन में देखते हैं तो वहाँ पे कोई भी वैसा स्ट्रक्चर नहीं होता, इसलिए ऐसे बोलते हैं कि फिजियोलॉजिकली प्रूव्ड नहीं है लेकिन फिजियोलॉजिकली प्रूव्ड है, और एनाटॉमिकली नहीं है क्योंकि वहाँ पे स्ट्रक्चर वैसा होता नहीं। फिर उसके बाद हम इसके क्लिनिकल एनाटॉमी के बारे में पढ़ेंगे। तो क्लिनिकल एनाटॉमी के बारे में सबसे पहले हिकअप, फिर यूनिलैटरल पैरालिसिस, फिर ये इवेंट ट्रैक्शन, फिर डायफ्रामेटिक हर्निया। डायफ्रामेटिक हर्निया के बारे में हमें कुछ नहीं पढ़ना है, सिर्फ नाम याद रखने हैं। सबसे पहले हिकअप यानी हिचकी। हिचकी क्या होता है, जो डायफ्राम के मसल होते हैं इसका स्पाज्मोडिक कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है, इसी वजह से आपको हिकअप आते हैं। सबसे पहले हिकअप यानी जो डायफ्राम होते हैं उसके
जो सेंट्रल पार्ट होता है, इस यहाँ पे इरिटेशन होगा। सेंट्रल पार्ट में जब इरिटेशन होगा तब भी हिकअप आ सकती है, और जो उसका पेरिफेरल मस्कुलर पार्ट है वहाँ पे इरिटेशन होगा तो वहाँ पे भी हिकअप आ सकती है। जब मेडुला में हिकअप सेंटर प्रेजेंट होता है, वहाँ पे इरिटेशन होगा तो सेंट्रल पार्ट की वजह से हिकअप आएगी। और इरिटेशन अगर डायफ्राम में या उसको फ्रेनिक नर्व सप्लाई करती है इससे अगर इरिटेशन होगा तो पेरिफेरल पार्ट की वजह से हिकअप आएगा। फिर उसके बाद हम देखेंगे यूनिलैटरल पैरालिसिस। यूनिलैटरल पैरालिसिस में क्या देखना है, जब फ्रेनिक नर्व, डायफ्राम को क्या मेनली फ्रेनिक नर्व का सप्लाई होता है, इसको अगर इंजुरी यानी इसको अगर लीजन होगा तो क्या हो जाएगा, जो पैरालाइज्ड साइट होती है और जो अनपैरालाइज्ड साइट होती है इसकी मूवमेंट अपोजिट डायरेक्शन में होगी। अगर पैरालाइज्ड साइट नीचे की तरफ जा रही है और अनपैरालाइज्ड साइट ऊपर की तरफ आएगी, ये नीचे और ये ऊपर, ऐसे दो कस्प होते हैं डायफ्राम के, तो ये ऊपर ये नीचे, ये ऊपर ये नीचे, ऐसी मूवमेंट हो जाएगी। और उसके बाद तीसरा क्या है, इवेंट ट्रैक्शन। इसमें क्या होता है, डायफ्राम को अपवर्ड डायरेक्शन में पुश किया जाता है। क्या होता है, डायफ्राम का अपवर्ड डायरेक्शन में पुश होता है। एक कंजेनाइटल डिफेक्ट की वजह से भी होता है। यहाँ पे क्या होता है, इसका मस्कुलर पार्ट जो होता है, लेफ्ट हाफ होता है डायफ्राम का, उसका जो मस्कुलर पार्ट होता है वहाँ पे फाइब्रस मेम्ब्रेन कंटेनिंग फ्यू कैटर्ड मसल फाइबर प्रेजेंट होती है। इस वजह से डायफ्राम का अपवर्ड पुश होता है। फिर उसके बाद डायफ्रामेटिक हर्निया। डायफ्रामेटिक हर्निया कंजेनाइटल भी हो सकता है, एक्वायर्ड भी हो सकता है। कंजेनाइटल में ये टाइप है, आप सिर्फ इसके टाइप याद रखिए, बहुत कुछ याद मत रखिए क्योंकि आप पूछते नहीं बहुत बार, लेकिन याद रखिए सिर्फ एक कंजेनाइटल और एक एक्वायर्ड। कंजेनाइटल में रिट्रोस्टर्नल, पोस्टेरियर, सेंट्रल और पोस्टेरोलैटरल, ये चार नाम याद रखिए, पोस्टेरियर, सेंट्रल, रेट्रोस्टर्नल और पोस्टेरोलैटरल। और इसके बाद जो एक्वायर्ड होता है, इसमें क्या आता है, ट्रॉमेटिक और हाइटल। हाइटल में फिर दो टाइप हो जाते हैं, कंजेनाइटल हाइटल रोलिंग और दूसरा एक्वायर्ड हाइटल रोलिंग। ये जो सेकंड वाला होता है ये मोस्ट कॉमन होता है। ये सारी बातें हो गई डायफ्राम के बारे में। तो मैं आपको ब्रीफ में बता देता हूँ हमने क्या क्या पढ़ा। तो सबसे पहले हमने डायफ्राम की डेफिनेशन और उसके कुछ फीचर उसके बारे में पढ़ा। फिर उसके बाद हमने उसका ओरिजिन पढ़ा। ओरिजिन में इसके ओरिजिन में तीन जगह से ओरिजिन आते हैं। सबसे पहले, एक मिनट मैं दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले जो जिपॉइड प्रोसेस होती है उसके बैक साइड से दो फ्लैशी स्लिप आते हैं, और यहाँ पे जो कार्टिलेज होता है इसके इनर सरफेस और एडजेसेंट 6 रिब से ये अराइज होता है। और फिर लंबार पार्ट होता है, उसमें आर्क्यूएट लिगामेंट, दो आर्क्यूएट लिगामेंट, उसके बारे में डिटेल में पढ़ा है। मीडियल आर्क्यूएट लिगामेंट, लैटरल आर्क्यूएट लिगामेंट, उसके दूसरे नाम, ये किस किस मसल के फेशिया को कवर करते हैं। फिर इसके अटैचमेंट के बारे में, मीडियली और लैटरली इस लिगामेंट के अटैचमेंट के बारे में हमने डिफरेंस देखा था अच्छे से। फिर जो राइट और लेफ्ट क्रॉस, इसके बारे में भी हमने पढ़ा था। फिर उसके बाद क्या देखा, इसका इंसर्शन। इसके इंसर्शन में ये जो इंसर्शन आपको दिख रहा है, ये जो सेंट्रल टेंडन होता है इसमें इसका इंसर्शन होता है। ये ट्राइलोबारी शेप होता है, दो लिपलेट होते हैं, सॉरी 3 लिपलेट होते हैं, एक सेंट्रल और एक राइट और एक लेफ्ट। ये जो दोनों राइट और लेफ्ट टंग शेप के होते हैं, लेकिन लेफ्ट वाला नैरो होता है, और ये जो मिडल होता है वो ट्रायंगुलर इन शेप होता है, अपेक्स जिपॉइड प्रोसेस की तरफ होता है इसका। फिर उसके बाद हमने इसके ओपनिंग के बारे में देखा। सबसे पहले हमने
मेन ओपनिंग यानी लार्ज ओपनिंग देके इस यहाँ पे इस चार्ट के अंदर, फिर उसके बाद इसके स्मॉल ओपनिंग देके, और फिर इसके बाद हमने इसके रिलेशन के बारे में देखा, सुपेरियर में कौन कौन आता है। फिर इसके बाद इसके इन्फीरियर रिलेशन के बारे में देखा, यहाँ पे लिखा है। फिर उसके बाद हम इसके नर्व सप्लाई के बारे में देखा, या मोटर नर्व सप्लाई इसका पूरा फ्रेनिक नर्व से होता है, और जो सेंसरी होता है वो जो सेंट्रल पार्ट होता है वहाँ पे कौन होता है, फ्रेनिक नर्व, और जो पेरिफेरल पार्ट होता है वो किससे होता है, लोअर 6 थोरैसिक नर्व से होता है। एक्शन में 3 तरह का एक्शन देखे, एक तो इंस्पिरेशन, फिर एक्सपोल्सिव एक्ट में एडिशनल पावर सप्लाई करता है, ये मैकेनिज्म उसका देखा। फिर उसके बाद जो मसल होते हैं वो लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टरिक एक्शन के लिए हेल्प करते हैं। फिर उसके बाद हम इसकी क्लिनिकल एनाटॉमी के बारे में देखें। सबसे पहले क्लिनिकल एनाटॉमी में हमने हिकअप, उसके बाद यूनिलैटरल पैरालिसिस, फिर इवेंट ट्रैक्शन, फिर डायफ्रामेटिक हर्निया की सिर्फ नाम याद रखिए, और ये डायग्राम आपको पूछेगा तो ये डायग्राम आप निकालिए। यहाँ पे सारे ओपनिंग दिखाए है, ये सेंट्रल टेंडन है, ये इसोफेजियल ओपनिंग, ये आवर्टिक ओपनिंग, ये जो ये इन्फीरियर वेना कैवल ओपनिंग है, इससे पास होने वाले स्ट्रक्चर, फिर ये जो क्रॉस होते हैं इससे लेसर और ग्रेटर स्प्लैंक्निक नर्व, और जो लेफ्ट क्रॉस होती है वो हेमियाजाइगस, एडिशनली हेमियाजाइगस वेन को पियर्स करती है, हेमियाजाइगस वेन इस क्रॉस को पियर्स करती है। फिर ये सिम्पैथेटिक ट्रंक देखा ये, और ये राइट क्रॉस और ये लेफ्ट क्रॉस। फिर उसके बाद ये सुपेरियर इपिगैस्ट्रिक वेसल के बारे में देखा, और इससे सुपेरियर इपिगैस्ट्रिक वेसल और लिम्फ नोड पास करते हैं, इसे हम लैरी स्पेस या फोरामेन ऑफ मॉर्गैग्नी भी कहते हैं। ये सारी बातें ये डायग्राम की होगी। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, और वीडियो को नोट्स चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए टेलीग्राम लिंक पे आके नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो थैंक यू गाइस।